दोस्तों, इस बंदे के गांव में बाढ़ आ गई थी, इसीलिए वह यहां से बाहर निकलना चाहता था। तो इसने सबसे पहले कुछ पाइपों में एक फोम का बड़ा सा टुकड़ा कुछ इस प्रकार सेट कर लेता है और उनके ऊपर लकड़ियों की फंटी सेट करके कुछ इस प्रकार एक छोटा सा मोटर पंखा भी सेट कर लेता है। ये लगभग पूरा ही हो गया है, पर आगे देखने से पहले मैं आजकल देख रहा हूँ कोई भी उस प्यारी सी माँ के लिए सिर्फ एक लाइक और सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। और इसी जगह कोई लड़की होती तो आप पक्का लाइक करते। और आज भी कोई पत्थर दिल वाला इस वीडियो को देख रहा है, वो कृपया वीडियो को यही छोड़ दे, साथ ही उस प्यारी माँ के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। जब ये बन जाती है तो बाढ़ को पार करने के लिए एक गजब की पाइपों वाली नाव तैयार हो जाती है।